एक कहानी दुर्योधन के पात्र की, पद पद में किए हुए उसके अधर्म की, पाप कर कर उसी पे गर्व दिखाने वाले असमझ की। एक कहानी बदले की, एक कहानी ईर्ष्या से भरे हुए अहंकार की। एक कहानी है दुर्योधन की, सुनो। अंधे का पुत्र में और अंधी बनी माँ का, 100 पुत्र का वरदान लावा ऐसे उस स्त्री का। 99 भाई हम और सिर्फ एक बहन थी, राजा के युवराज हम, हमें किस बात की कमी थी। इंद्रप्रस्थ में द्रौपदी ने किए हुए अपमान के बारे में दुर्योधन कहता है, अंधे का पुत्र कहकर अंधा बुलाया, अंधे का पुत्र कहकर अंधा बुलाया, राज्य में बुलाकर अपमान किया, तो बोलो किसका अहंकार नहीं दुखेगा, जो मेरा दुख गया तो सवाल किया। दूत सिर्फ बहाना था, अपमान का बदला लेना ये मैंने ठाना था। नियमों के साथ खेला दूत में, नहीं की अधर्मता। नियमों के साथ खेला दूत में, नहीं की अधर्मता। हार कर भी सभी पक्ष ले रहे हैं पांडवों का। मेरे तरफ से सिर्फ मेरा परम मित्र कर्ण खड़ा था, क्यों नहीं बोलेगा वो। अपमान तो उसका भी हुआ था, स्वयंवर के उस दिन को वो कभी ना भूलेगा। स्वयंवर के उस दिन को वो कभी ना भूलेगा। विश्वास था मुझे यही बात वो सही समय पर बोलेगा। पाप का अंधेरा सूर्य पुत्र पर भी छा गया, पाप का अंधेरा सूर्य पुत्र पर भी छा गया। न चाहते हुए भी वो मेरे पाप का भागी बन गया। 100 भाई हम, 100 भाई हम, लेकिन सिर्फ एक ने विरोध किया। भरी सभा में मुझे विकर्ण ने रोक लिया, चुप करा के उसे ओ ही कैसे झूठ है बता दिया। बंधुता देखो मेरे अनुज की, विरोध कर कर भी मेरे पक्ष से लड़कर अमर हुआ। सब हार गए पांडव, सब हार गए पांडव, तब नया जोश आया, वही निकालने मैंने द्रौपदी को बुलाया। अरे दास करके सबको जब छाती मैंने पीटी, दास करके सबको जब छाती मैंने पीटी, तभी नई दासी को जंगा पे बिठाने की कुबुद्धि सूझी। अंधे का पुत्र अहंकार से हो गया अंधा, अंधे का पुत्र अहंकार से हो गया अंधा। पूरी सभा में पाप का बढ़ने लगा अंधेरा। हाथी जैसे भीम ने प्रतिज्ञा का ढेर लगाया, हाथी जैसे भीम ने प्रतिज्ञा का ढेर लगाया। चिढ़ाते हुए मैंने उसे और भी नीचा दिखा दिया। त्रिलोक में ना हुआ ऐसा सत्य का नंगा नाच किया, त्रिलोक में ना हुआ ऐसा सत्य का नंगा नाच किया। अधर्म का दूसरा नाम दुर्योधन, ये सबको बता दिया। महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण को अपने पक्ष में ना लेने का कारण देते हुए दुर्योधन कहता है, ना सुदर्शन चक्र उठाएगा, ना साथ में कोई सेना, ना सुदर्शन चक्र उठाएगा, ना साथ में कोई सेना। क्यों लूं मैं द्वारकाधीश को जब वो अकेला ठहरा। यही तो गलती हो गई, यही तो गलती हो गई, पक्ष में ना लिया उसको। चाल चली उस अकेले ने और मार दिया सबको। बड़ा भरोसा था मुझे मेरे मामा पर, छोटे से बड़ा हुआ था मैं उनके कंधों पर। अगर द्वारकाधीश का हाथ नहीं होता पांडवों के सर पर, तो मैंने जीत लिया होता ये युद्ध मेरे मामा के दम पर। भीष्म का पर्वत तीरों पर सुला दिया, सत्य छिपाकर गुरु का वध किया। क्या इतना कम था, तो वेश बदलकर मेरे परम मित्र का कवच लिया। ईश्वर ने ही धर्म युद्ध को अधर्म का लांछन लगा दिया। सूत पुत्र कहता समाज उसे, सूत पुत्र कहता समाज उसे, ओ मेरा परम मित्र था, सगों से भी ज्यादा वो मुझे प्रिय था। अंत में पता चला कि वो तो पांडवों का बंधु था, अंत में पता चला कि वो तो पांडवों का बंधु था। उस पे भी मुझे शक आया, क्या वो मेरे पक्ष से ही लड़ रहा था। धर्म के नाम पे बढ़ रहा नरसंहार, धर्म के नाम पे बढ़ रहा नरसंहार। वीरों के खून से बह रही नदियां, विधवाओं के आक्रोश से गूंज उठा आसमान। लोगों ने कहा धर्म युद्ध नहीं, दुर्योधन से पूछो वो कहेगा मानव कुल का नाश।
धर्म पे तुम चलो, मैं अधर्म का देवता। धर्म पे तुम चलो, मैं अधर्म का देवता। समझाया सबने उस वक्त, समझाया सबने उस वक्त। ब्रह्म भी नीचे आता तो मैं उसकी ना सुनता। अरे धर्म क्या अधर्म क्या दोनों निष्फल युद्ध में। अरे धर्म क्या अधर्म क्या दोनों निष्फल युद्ध में। पांडवों को जिताने स्वयं भगवान चल पड़े थे अधर्म में। अंत में सजा मिलनी थी मुझे, सजा मिलनी थी मुझे जो मैंने पाप बड़ा किया। सजा मिलनी थी मुझे जो मैंने पाप बड़ा किया। लेकिन अहंकारी हूं मैं, अहंकार के लिए लड़ा, इसमें क्या गलत किया। अरे मार देता मुझे अकेले को, अरे मार देता मुझे अकेले को। क्यों लाशों का ढेर रचाया, तेरे इस महापाप के आगे मेरा तो पाप फीका पड़ गया।